तेलंगाना से लौटे मजदूर की मौत हो गई है। बिलासपुर सिम्स में मजदूर की मौत हुई है। क्वारंटाइन सेंटर में मजदूर की तबीयत बिगड़ी थी। रैपिड टेस्ट में मजदूर की रिपोर्ट नेगेटिव आई थी। महीने भर से सर्दी खांसी से वो पीड़ित था। मृतक का सैंपल कोरोना जांच के लिए भेजा गया। शरद अग्रवाल हमारे सहयोगी फोन लाइन पर जुड़े हैं। शरद, क्या अपडेट इस खबर पर? ये मरवाही के एक गांव का रहने वाला एक मजदूर था, 20 साल का ये युवक था। तेलंगाना से ट्रक में बैठकर पिछले दिनों बिलासपुर आया था। बिलासपुर के बाद यहाँ जब गांव पहुंचा था तो लोगों ने इसकी जानकारी प्रशासन को दी थी, जिसको लगातार एक महीने सर्दी खांसी थी और तबियत खराब रहती थी। इसकी जानकारी प्रशासन को मिलने के बाद इसको प्री मैट्रिक छात्रावास के क्वारंटाइन सेंटर में रखा गया था, जहाँ पर कल जब इसकी तबियत बिगड़ी थी, इसको डॉक्टरों ने बिलासपुर के सिम्स के लिए रिफर किया, जहाँ पर उसकी मौत हो गई। क्योंकि मौत के बाद तत्काल प्रशासन हरकत में आया है और इससे जो रैपिड टेस्ट से सैंपल लिया गया उसमें तो इसकी रिपोर्ट निगेटिव आई है, पर प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग की ओर से इसका वीटीएम सैंपल के लिए भी भेजा गया है। तो लिहाजा रिपोर्ट आने के इंतजार है, जबकि रैपिड टेस्ट रिपोर्ट में इसकी रिपोर्ट निगेटिव आई है। जी, जिस क्वारंटाइन सेंटर में मजदूर था, उस क्वारंटाइन सेंटर से कुछ और लोगों के भी सैंपल भेजे गए क्या शरद? जी, यहाँ से करीब दर्जनों लोगों के सैंपल भेजे गए प्रशासन की ओर से, और जरा सा भी किसी मजदूर के या क्वारंटाइन सेंटर में रहने वाले लोगों की तबीयत में जब थोड़ा सा तब्दीली देखी जाती है तो उसके लिए प्रशासन अतिरिक्त रूप से अलर्ट आता है। तो इसी का नतीजा था कि कल जब उसकी तबीयत बिगड़ी तो उसको तत्काल एहतियातन उसको सिम्स भेजा गया था। जी, क्वारंटाइन सेंटर में भी फिलहाल कितने मजदूर है यहाँ पर, जहाँ पर से ये मजदूर को भेजा गया और उसकी मौत हुई है? यहाँ पर करीब 2 दर्जन मजदूर यहाँ पर हैं, ऐसा बताए मजदूर और लोग हैं यहाँ पर, जिनको क्वारंटाइन किया गया है। एहतियातन उनकी भी सभी की स्वास्थ्य जांच स्वास्थ्य विभाग की ओर से कराई जा रही है। जी, तो अब ये मजदूर की अगर मौत हुई है तो आगे क्या इसका पोस्टमार्टम के लिए इंतजार किया जाएगा, रिपोर्ट का इंतजार किया जाएगा, या इसकी शव को क्या घर वालों को सौंपा जाएगा? कहाँ का मजदूर है ये मरवाही के गांव का रहने वाला मजदूर है। क्योंकि ये क्वारंटाइन था और क्वारंटाइन सेंटर में रहने के दौरान इसकी तबीयत बिगड़ी है, तो लिहाजा प्रशासन की ओर से तो रैपिड टेस्ट किया गया है। इसकी जो रिपोर्ट है, वो सैंपल जो है वो भी भेजा गया है। उसकी रिपोर्ट आने के बाद ही 100 परिजनों को सौंपा जाएगा। यदि रिपोर्ट निगेटिव आती है, उसी अवस्था में ही 100 परिजनों को सौंपा जाएगा। जी, चलिए शरद, इस जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।